إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد اهتملوا بهتانا وإثما مبينا وقال أيضا فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وقال أيضا وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين والذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه تمام قسم کی حمد و ثنا کبریائی اور بڑائی اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم سب کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد ہماری رشد و ہدایت کے لیے رب العالمین نے بے شمار انبیاء اور رسول کو اس دنیا کے اندر بھیجا جس کی آخری کڑی جناب عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے جن کی شخصیت سارے عالم کے لیے رحمت بنا کر بھیجی گئی جن کے لیے رب العالمین نے کہا کہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین اس نبی محترم پر بے شمار درود و سلام کا نزول ہو۔ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے دو تین آیات کی تلاوت آپ حضرات کے سامنے کی ہے، اس کی روشنی میں ایذائے مسلم اسلام میں کیا ہے اور مسلمانوں کو تکلیف دینا کیسا ہے، مسلمانوں کو تکلیف دینا ساتھ ہی ساتھ انسانوں کو تکلیف دینا دونوں اس میں شامل ہو سکتے ہیں، کیونکہ اسلام وہ مذہب ہے جو کہتا ہے کہ من قطر نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قطر الناس جمیعا، کہ جس نے کسی ایک بھی معصوم کو قتل کیا وہ معصوم کسی بھی مذہب کا ماننے والا کیوں نہ ہو، اگر وہ معصوم ہے تو اسلام کی نظر میں پوری انسانیت کا قتل ہو گیا۔ تو احترام انسانیت بھی مراد ہے۔ ایذائے مسلم کے حوالے سے جس آیت کریمہ کی تلاوت، تین آیتوں کو میں نے آپ لوگوں کے سامنے پڑھا ہے، پہلی آیت جو میں نے پڑھی اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبینا، رب العالمین نے کہا کہ وہ لوگ، والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات، کہ وہ لوگ جو مومن مردوں اور مومنہ عورتوں کو تکلیف دیتے ہیں، اذیت پہنچاتے ہیں، بغیر ما اکتسبوا، حالانکہ انہوں نے غلط کام نہیں کیا ہے کہ جس کی وجہ سے انہیں وہ اذیت دے رہے ہیں، وہ غلط کام انہوں نے نہیں کیا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ان کو تکلیف پہنچاتے ہیں، انہیں پریشان کرتے ہیں، فقد احتملوا بہتانا و اثما مبینا، اللہ کی نظر میں یہ بہت بڑا بہتان ہے جو یہ لوگ کر رہے ہیں کہ مومنوں کو اور مسلمانوں کو تکلیف پہنچاتے ہیں۔ اس میں ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ آیت ان لوگوں کے بارے میں بھی ہے جو لوگ صحابہ کرام کو برا بھلا بولتے ہیں، جو صحابہ کرام کو، وہ صحابہ کرام جو روئے زمین پر انبیاء کے بعد سب سے معزز ترین شخصیات ہیں، بہت پاکیزہ نفوس ہیں یہ انبیاء، جن کے بارے میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ جو میرے کسی دوست کو، میرے کسی ولی کو دشمن بنائے گا، من عاد لی ولیا فقد آذنتہ بالحرب، کہ جو میرے کسی ولی کو دشمن بنائے گا اس کے لیے میں جنگ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو اللہ کے نبی کا ولی یا اللہ کے نبی کا دوست کون ہے؟ قیامت کی صبح تک کتاب و سنت کا فالو کرنے والا، منہج سلف پر چلنے والا شخص اللہ کے نبی کا دوست اور ولی ہے، اور جو اس ولی کی دشمنی کرے گا، جو اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ میں اس کے لیے جنگ کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ مراد ہیں۔ پہلی بات جو سمجھ میں آتی وہ یہ کہ جو صحابہ کرام کو برا بھلا بولتے ہیں۔ دوسرا مطلب جو نکلتا ہے کہ قیامت تک اس آیت سے جو ہمیں مطلب سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ مسلمانوں کو، مرد ہوں یا عورت، بغیر کسی الزام کے بہتان لگانا یہ بہت بڑا جرم۔ آپ اندازہ کریں کہ اسلام وہ مذہب ہے جو کہتا ہے کہ غیبت کرنا بہت خطرناک جرم ہے۔ اللہ کے نبی سے سوال کیا گیا، صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول اگر وہ کمی اس کے اندر موجود ہو تو اللہ کے نبی نے کہا یہی تو غیبت ہے، اور اس غیبت کا جرم یہ ہے کہ تم اپنے مرے ہوئے مردہ بھائی کا گوشت کھا رہے ہو، نوچ رہے ہو۔
और अगर उसके अंदर वो कमी नहीं है तो तुम बोहतान बांध रहे हो, बोहतान उससे बड़ा जुर्म है। बोहतान क्या है? उससे बड़ा जुर्म है। एक तो तुम गीबत कर रहे हो, वो कमी उसके अंदर मौजूद है, लेकिन गीबत का जुर्म क्या है? सगे भाई मुर्दा का गोश्त खाना। जरा सोचें कि एक मुर्दा और मरा हुआ इंसान और फिर उसका गोश्त नोचा जाए, कितना बड़ा जुर्म है इस्लाम में, इससे अंदाजा कर सकते हैं। तो मोमिन, इसीलिए किसी शायर ने कहा था कि मेरी जबान और कलम से किसी का दिल ना दुखे, मेरी जबान और कलम से किसी का दिल ना दुखे, किसी को शिकवा ना हो जेरे आसमा मुझसे। इस्लाम यही चाहता है, इस्लाम यही चाहता है। एक मुसलमान कैसा हो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर कहा था कि जिस तरह से यह शहर हमारे ऊपर हराम है, ये महीना हमारे ऊपर हराम है, ऐसे ही मुसलमानों सुनो, तुम्हारा खून, तुम्हारी माल और तुम्हारी इज्जतें एक दूसरे पर हराम। तमाम लोगों की इज्जतें एक दूसरे पर हराम है। एक दूसरे का एहतराम, एक दूसरे के साथ हुस्न सुलूक, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा, इन्नमल मुमिनूना इख्वा फासलहू बैना अख्वैकुम, कि सारे मुसलमान भाई हैं, सारे मुसलमान भाई हैं, और इन भाइयों के दरमियान झगड़ा हो सकता है, इख्तलाफात हो सकते हैं, नाराजगियां बढ़ सकती हैं, लेकिन इसलाह करना है, इसलाह करानी है। फासलहू बैना अख्वैकुम, अपने भाइयों के बीच में इसलाह करवाएं। इसलाह का मतलब ये नहीं कि इनकी बात उनको पहुंचाकर, उनकी बात इनको पहुंचाकर लड़ाई करवाई जाए, जैसे आज मुआशरे में चलता है। एक दूसरे के कान भरना, एक दूसरे की गीबत करना, एक दूसरे की चुगली करना समाज और मुआशरे में बड़ी आम सी बात हो गई। चाय पर बैठ गए, चलो दो चार बातें हो जाएं, खैर खैरियत हो जाएं, उसी में चंद सलावातें भी हो जाती हैं। ये बिल्कुल गलत है और इस्लामी तालीमात की रूह के खिलाफ है। यही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा। दूसरे मौके पर रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, फअम्मल यतीम फला तकहर वअम्मस्साइला फला तनहर, ऐ मुसलमानों, किसी भी यतीम को हकीर ना समझो, किसी भी यतीम को हकीर ना समझो। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो, वो मशहूर वाकया, हज़रत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा पर जो इल्जाम लगाया गया वाकई इफ्क, उस मौके पर अल्लाह, हज़रत अबू बकर सिद्दीक किसी यतीम को पालते और पोसते थे, कहा मैं इसे नहीं कुछ खिलाऊंगा, ये मेरी बेटी पर ये इल्जाम लगाया। जरा सोचें कि जिसकी सगी बेटी लाडली पर कोई इल्जाम लगाए, अबू बकर सिद्दीक जाहिर सी बात थे कि इंसान थे, उन्होंने कहा कि मैं इनकी मदद नहीं कर सकता, मैं खिलाता पिलाता तो मैं नहीं कर सकता, ये मेरी बेटी पर इल्जाम लगाते हैं। अल्लाह के नबी ने कहा, अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु, अबू बकर तुम अगर उसको नाराज करोगे तुम्हारा रब तुमसे नाराज हो जाएगा। कहा अल्लाह के नबी, मैं अपने रब को नाराज होता नहीं देख सकता। ये अबू बकर सिद्दीक थे, ये अबू बकर सिद्दीक थे, यानी जाती दुश्मनियां साइड में रखिए, हमको खुश किसको करना है? अल्लाह को खुश करना, अपने रब को खुश करना। और हमारे लिए उसवा नमूना नबी की जात, नबी के सहाबा की जात। इन्होंने कैसे आज हम पर अगर कोई एक सख्त जुमला बोल देता हम बर्दाश्त नहीं कर पाते, अपना भाई के सामने हल्का सा कोई गुस्ताखी हो जाए उसको हम बर्दाश्त नहीं कर पाते। सगी बेटी लाडली पर इल्जाम लगाया जाए और उसके बावजूद हजरत अबू बकर सिद्दीक क्या कहें कि मैं अपने रब को राजी करना चाहता हूं। मान गए वो, उसके बाद यतीम की मदद करना शुरू कर दिया, खिलाना शुरू कर दिया। फअम्मल यतीम फला, सूरह ज़ुहा की बहुत मशहूर आयत आप लोग सुनते होंगे, फअम्मल यतीम फला तकहर वअम्मस्साइला फला तनहर, कभी किसी साइल को डांटे नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में आता है कि जिंदगी में कभी किसी को अल्लाह के नबी ने डांटा ही नहीं। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, छोटे सहाबी रसूल, अल्लाह के नबी की खिदमत गार, कह रहे हैं कि मैं तकरीबन 10 साल नबी की खिदमत में था और कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे डांटा नहीं। 10 साल खिदमत, ये होता है कि मुसलमान की इज्जत क्या, एहतराम या एक दूसरे के साथ हुस्न सलूक का जज्बा। 10 साल खिदमत, एक दो दिन अगर कोई खिदमत कर ले, इसीलिए कहते हैं कि अगर किसी के बारे में जानना है ना कि कौन इंसान कितना अच्छा है, उसके साथ मुआमलात कर लीजिए, थोड़ा सा उठ बैठ लीजिए साथ में, आप समझ जाएंगे कि कैसे इंसान। 10 साल तक अपने गुलाम को डांटा नहीं। हमारे मातहत जो भी हों उनके साथ क्या रवैया करना चाहिए, नबी की सीरत से हमें और आपको समझना होगा। मैंने एक तीसरी आयत करीमा पढ़ी थी, वसारिउ इला मग़फ़िरति मिन रब्बिकुम, ऐ मुसलमानों दौड़ पड़ो, वसारिउ दौड़ पड़ो, इला मग़फ़िरति मिन रब्बिकुम, अपने रब की मग़फ़िरत और बख्शिश की तरफ। वह जन्नत इन हर जो समावात वाल अर्द, और उस जन्नत की तरफ जिसकी लंबाई और चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर। जन्नत कब्रस्तान में दफन करते हैं, वो मत समझिए कि वो चंद फिट की जो जमीन मिली हुई है वही है जन्नत या जहन्नम, नहीं, वहां से तो शुरुआत होती है।
जिसकी लंबाई और चौड़ाई जन्नत की आसमान और जमीन के बराबर, अर्ज व समावात वल अर्द उद्दत लिल मुत्तकीन, और ये तैयार किसके लिए की गई है? मुत्तकियों के लिए। ये मुत्तकी कौन होते हैं? परहेजगार, जिनके अंदर वकार होता है, जो नबी की सुन्नतों को और रब के फरामीन को बजा लाते हों, जो गुरूर और तकबर और घमंड से पाक हों, वो इद्दत लिल मुत्तकीन। आगे अल्लाह ताला कहता है कि कौन है ये मुत्तकी? वल्लज़ीना युन्फिकूना फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, जो मुश्किल हालात में चोरी चोरी छुप छुप करके लोगों में तकसीम करते हैं, लोगों में माल खर्च करते हैं, किसी को पता नहीं चलता, खबर नहीं होती, दाएं हाथ से खर्च किया बाएं को पता नहीं, का मतलब यही है कि फिस्सर्राई वज़्ज़र्रा, खुशी गमी हर हालत में वो अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले लोग। फिस्सर्राई वल काज़िबीन अल ग़ैज़, और क्या करने वाले हैं? गुस्सा पी जाने वाले लोग। गुस्सा क्या करते हैं? वल काज़िबीन अल ग़ैज़, गुस्सा पी जाने वाले। कब अज़ियत इंसान देता है किसी को? जब गुस्सा आता है, जब नाराज होता है, जब उसका पारा चढ़ जाता है, तो इंसान गुस्से से बाहर हो जाता है। अल्लाह के नबी ने कहा सबसे बहादुर वही है जो गुस्से पर कंट्रोल कर ले जाए। आज सबसे बहादुर कौन है? तुमको सलाम नहीं किया, तुम्हारे सामने बुलंद आवाज से बोल दिया। मतलब ये आज समाज के अंदर ये चीजें जानी जाती हैं कि भाई बहुत मजबूत हैं और बहुत उनके सामने किसी की चलवल नहीं सकती। और अल्लाह के नबी क्या कह रहे हैं, और अल्लाह ताला क्या कह रहा है कि बहादुर और मुत्तकी, जिसके लिए जन्नत तैयार की गई, जिसकी लंबाई और चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर है, उसमें जाएगा कौन? वल काज़िबीन अल ग़ैज़, गुस्सा पी जाने वाला। वल आफ़ीन अनिन नास, और लोगों की गलतियों से दरगुजर करने वाला। लोगों की गलतियों से हमको गौर करना होगा कि हमारा वो दोस्त कौन है जो कहता हो कि ठीक है भाई गलती हो गई माफ कर दो। आज अगर इस तरह से दोस्त ढूंढेंगे तो बहुत कम मिलेंगे। हाँ, ऐसे दोस्त मिलेंगे कि तू हिम्मत कैसे हुई उसको बोलने की, मैं हूं मैं तुम्हारा साथ दूंगा। नहीं, ऐसे साथ की जरूरत नहीं है। ऐसे साथ लाइए, दोस्त लाइए कि हस्ते अबू बकर दोस्त हैं और नबी मोहतरम दोस्त हैं। अबू बकर ने कहा बेटी पर इल्जाम लगाया है, मैं माफ नहीं कर सकता। नबी मोहतरम कहते हैं अबू बकर तुम अपने रब को नाराज करना चाहते हो? कहा नहीं अल्लाह के रसूल, ऐसे दोस्तों की जरूरत है, समाज में ऐसे दोस्तों की जरूरत है। और अल्लाह के नबी ने कहा था अर रजुलु अला दीन खलील ही फलयंजुर मन युखालिल, ऐ मुसलमानों, ऐ मेरे सहाबा, कोई इंसान अर रजुलु अला दीन खलील ही, इंसान आदमी अपने दोस्त के मजाब पर होता है, इसलिए तुम देखो कि दोस्ती किससे करता है। ईज़ाए मुस्लिम के लिए जितनी बातें बयान की गई हैं ये बातें बड़ी अहम, मुख्तसर से वक्त में बहुत ज़्यादा बोला नहीं जा सकता, लेकिन याद रखें कि ईज़ाए मुस्लिम बहुत बड़ा जुर्म है। और ईज़ाए मुस्लिम के साथ साथ ईज़ा मतलब तकलीफ देना, ईज़ा तकलीफ, परेशान करना किसी को, अज़ियत देना इसको ले सकते हैं, तो अज़ियत देना, तकलीफ देना, ये इस्लाम में बहुत ख़तरनाक जुर्म है। और ना सिर्फ मुसलमानों को तकलीफ़ देना बल्कि किसी भी इंसान को तकलीफ़ देना इस्लाम में बहुत बड़ा जुर्म है। जानवरों तक को तकलीफ़ देने से मना किया गया, जानवरों तक को तकलीफ़ देने से, किसी को तकलीफ़ हमारी इजाज़त से ना हो। और वो शेर पढ़े मीर का कि खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, सारे जहां का दर्द हमारे जिगर में है। अल्लाह से दुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम मुसलमानों को एक दूसरे का एहतराम करने, एक दूसरे की इज्जत को, इज्जत और नामूस की हिफाजत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ونهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون